दोस्तों आज हम आपको बताएंगे इम्पोक्सिन 500 mg में, जो कि ये इंजेक्शन आता है। आज हम उसको दिखाएंगे अंदर से कैसी इसकी पैकिंग होती है और इसके अंदर कौन वाटर कितने ml में आता है। तो देख लीजिए, हम आपको दिखा रहे हैं ये कि अंदर से ऐसा होता है। इसके साथ एक वाटर रहता है जो कि 5 ml में आता है। इसको इसके अंदर मिक्स करना पड़ता है और इसका जो प्रयोग है वो हम बहुत ज़्यादा एलर्जी वगैरह या खांसी नमूने वगैरह में उपयोग करते हैं। देख लीजिए।